गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग जय श्री कृष्ण. नमस्ते नमस्ते गुड एवरीवन. मॉर्निंग जय श्री कृष्ण। वी गुड कैन गेट मॉर्निंग। स्टार्टेड. और योग गुरु शुड बी जॉइनिंग इन एनी मिनट, सो वी शुड बी जस्ट स्टार्टेड. नमस्ते कुमकुम, नमस्ते निर्वाण जी, नमस्ते कौशल्या. गुड नमस्ते। गुड मॉर्निंग टू ऑल। मॉर्निंग ऑल. नमस्ते कौशल्या। नमस्ते सेजल। Can you all hear me? Is the sound good? Yes, we can hear you perfectly fine. Okay.
Some of them are having hard time logging in into our group. Just to help them out if they text message. Yeah, I think the your password is capital Y. Yeah, I had the same problem. Okay, so it's capital, yeah. Okay. Yeah. Just say that in the group so that people We cannot send the message, you know, only admins can send. No, I see. Okay, hold on. Okay. Okay. Hirenbi, are you able to log in? Are you there? I can't hear you. You want to unmute yourself? Unmute. Okay, now you can join in, right? Okay, great. Yes. Why capital? Okay, remember, why is capital for yoga? It should help then. वेट कैपिटल ऐसे किया ना ये वाई ठीक है हाँ फिर यो ओ ओ जी ए कंटिन्यू प्लीज वेट मैम Okay, sure. Ajal, everybody, yes. Tell everybody on the group why is capital. Okay, I did. Yeah, I did. Okay, great. Thank you. You're welcome. Namaste, everyone. Good morning. Good morning. We're going to get started as soon as our yogis are ready. I think the capital Y was a creating issue, but I think it's required now for the passcode. Zoom made it very required before it was, they were very liberal. Now, anyways, we're just going to wait as soon as they join in. Hirenbi, let us know whenever you guys are ready there. You're muted. Just make sure you unmute yourself. Two minutes, ma'am. Sure. Okay. I can only get this on my iPhone. I can't get it on my lap.
Chrome. You have to try with your laptop, try with the browser, using the browser, zoom.com. Zoom.com, okay. Yeah, and then you can just log in. Yeah, but, oh, okay, got it. Yeah, log in and then, you know, use that member ID. So do I have to put zoom.com US? No. Yeah, you can select that. Yes, you can select that. Okay. All right, thanks. Sure. नमस्ते लक्ष्मण भाई, नमस्ते नमस्ते. आपको देखकर, आपको मिलकर बहुत पॉजिटिव एनर्जी ऑलरेडी आ गई है. ये आपको हमारे साथ बार बार जोड़ना चाहिए, बहुत अच्छी एनर्जी है आपके पास. हमारे लिए टाइम निकाल के जोड़े आप लोग, थैंक यू सो मच. आई एम सो ग्लैड यू गाइस एबल टू जॉइन अस. Let us know whenever you are ready. We are all ready. They are muted again. Yeah, Hiren, but your phone is muted, huh? Yeah. Yeah, it's muted. Just unmute yourself whenever you get chance. Hi, Sejal Jain. How are you? Good. How are you? I'm fine. Nice to see you. Thank you for joining. It's my pleasure, you told me. Yeah, I'm glad we met on time. So you take the session for 1 hour or 1.5 hours? No, we have classes for 2 hours. 2 hours. That's yeah, fine. In the Saturday morning, we have 9 to 11. And then Sunday we do afternoon 3 to 5. Okay, that's fine. Yeah. So are you in India right now? Yeah. Okay, good, good, good. Hiren bhai, can you unmute yourself? Your phone is muted. Okay, there you are. Turn around towards Lakshman Bhai. Hiren bhai, can you turn around the phone to the Lakshman bhai? Or take it. Hold on, let me see. Hiren bhai, Lakshman bhai na same phone karo MK che. કનેક્ટિવિટી કરવી છે એ ડિસ્કનેક્ટ થઈ જાય છે. હા ઠીક છે, મારું કેમ આવે છે ફોટો? હા ઠીક, સમયમાં આવે છે. Thank you.
ओके ठीक है आवे तुम्हारे फेस आवे क्या मारो आवे सजन मैन आवाज आ रही है हाँ जी हाँ जी आवाज आ रही है लेकिन आपका चेहरा नहीं आ रहा है का चेहरा दिख रहा है हाँ हाँ एक मिनट में मेरा कनेक्टेड कट डिस्कनेक्ट करता हूँ हाँ ठीक है ओके while he does that I'm going to take group picture okay let's take our group picture so we can note it for attendance so if you like to turn on your cameras this is your chance Thank you for the beautiful smile, ladies. Early in the morning. Everyone is so cheered up. Thank you again. I think they should be joining any minute. Good morning, Umanti. There you are, Lakshmi Amdikra. Thank you. Good morning, namaste. Good morning. Namaste, namaste. Okay, I'm going to take one more picture. So stay tuned. Thank you, ladies. Thank you, everyone. All right, I think they are ready. Namaste, Lakshman bhai. Aap logo ka hum hamare saath jodna bahut thankful hai. Aur aap log hamare saath jodte ho, aise humko bahut prerna milti hai. Aapke aane se bahut positivity bhi mil jati hai group mein. तो बार बार प्लीज टाइम निकाल के हमारे साथ जुड़ा करें आप जब भी रेडी हो वी आर रेडी वी डू हैव टू आवर सेशंस योगा हम लोग दो दो घंटे करते हैं सो कैन यू हियर अस योर आईफोन इज स्टिल म्यूटेड इट्स ऑन म्यूट आई थिंक या ओके यस ठीक है करें स्टार्ट यस श्योर सभी सीधे बैठ जाते हैं आप लोगों को थोड़ा विलंब हुआ उसके लिए क्षमा तो आज के इस योग क्लास की शुरुआत परम पूजनीय श्रद्धेय गुरुवर परम पूजनीय श्रद्धेय आचार्य श्री जी की सूक्ष्म उपस्थिति को वंदन करते हुए सर्वे भवन्तु की प्रार्थना के साथ योग साधना में प्रवेश करते हैं एक बार ओम का उच्चारण ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत् ॐ शांति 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 तो आज की इस क्लास की शुरुआत हम करते हैं प्राणायाम के साथ
प्राणायाम में सबसे पहला प्राणायाम भस्त्रिका, भस्त्रिका हमारे शरीर के एक एक सेल्स को, आंखों के सेल्स, हमारे मस्तिष्क के सेल्स, हमारे हृदय के सेल्स, सभी को रीजनरेट करते हैं। जो सेल्स हमारे डीजनरेट हो जाते हैं, आसक्त हो जाते हैं, उनको फिर से रीजनरेट करने का काम करता है भस्त्रिका। जो व्यक्ति रोज 5-10 मिनट भस्त्रिका प्राणायाम करेगा, उसका हृदय, उसके लंग्स 100 साल तक ठीक ठाक कार्य करते रहेंगे। तो इस तरह से 5-10 मिनट भस्त्रिका प्राणायाम हर दिन सुबह, थोड़ा खुला आकाश हो, वातावरण अच्छा हो, भले उस टाइम पंखा चालू कर देना, नहीं तो गर्म होगा मोबाइल। तो ऐसे वस्त्री का प्राणायाम हम सभी कर रहे हैं। आंखें बंद करते हुए आज हम योग की इतनी बड़ी महिमा है कि योग की महिमा को जो व्यक्ति जान ले और उसे अपने जीवन में उतार ले तो खरेखर उसका जीवन संवर जाता है। परम पूजनीय महाराज श्री जी योग के बेनिफिट जब बताते हैं तो सबसे पहला बेनिफिट तो हमारी हेल्थ अच्छी होती है। हेल्थ के साथ साथ हमारा तन और मन दोनों बलवान बनते हैं। और साथ में मनुष्य जाति का जो सबसे बड़ा कर्म ध्यान, वो हमारा इस योग से सार्थक हो जाता है। जैसे आंखें बंद करते हुए हम भस्त्रिका का प्राणायाम कर रहे हैं तो हमारा योग के साथ साथ ध्यान भी हो रहा है। जैसे ही एक श्वास मेरे अंदर जाती है, हम जैसे कोई कसरत करते हैं, अभी उंगलियों के सूक्ष्म व्यायाम करते हैं, तो उंगलियों के जब सूक्ष्म व्यायाम हो रहे हैं तो हमारी हथेली के अंदर जो भी विकार है उनको शक्ति मिलती है, उनके विकार दूर होते हैं, उनके अंदर जो दुखाव होते हैं उससे मुक्ति मिलती है। और फिर इसके बाद जैसे हमारे पैर हाथ की जो कसरत हम करते हैं वो अंग को शक्ति मिलती है, तो जहां हलन चलन होती है वो अंग को शक्ति मिलती है। महाराज जी कहते हैं जिस अंग में गति है वहां प्रगति है, जहां गति नहीं है वहां दुर्गति है। अब बाह्य आसनों से बाहर के शरीरों को शक्ति मिलती है और अंदर के इंटरनल ऑर्गेन्स को अगर हमें शक्ति देनी हो तो उसका माध्यम है भस्त्रिका। भस्त्रिका से हमारे हृदय के अंदर एक कंपन हो रही, गति हो रही, उस गति से हृदय को शक्ति मिल रही। एक एक श्वास के द्वारा हमारे लोही के, हमारे ब्लड के सारे दोष से हमें मुक्ति मिल रही है। हमारा होमोग्लोबिन कम हो गया हो तो ठीक हो जाएगा, अप हो जाएगा। B12 की मात्रा कम होगी तो अप हो जाएगा, प्लेटलेट डाउन होंगे तो अप हो जाएंगे। तो ये भस्त्रिका प्राणायाम मैंने जब से किया है तो मैंने पाया है कि मैंने ये भस्त्रिका प्राणायाम करके कम से कम अपनी 20 वर्ष की आयु सुरक्षित कर ली। जो व्यक्ति से जितनी श्रद्धा के साथ करता है योग करते समय, महाराज श्री जी बताते हैं कि योग ऐसे करें जैसे हम बहुत बड़ा कोई
यज्ञ कर रहे हैं, अनुष्ठान कर रहे हैं, योग में पूरा खो जाए और इसे बड़ी श्रद्धा के साथ करें। जैसे घर के अंदर बहुत बड़ा कोई हम यज्ञ करते हैं, अनुष्ठान करते हैं, बड़ी श्रद्धा होती है हमारी। तो इसे अनुष्ठान की तरह करना, बड़ी शक्तियों का माध्यम है। जो व्यक्ति जितना उत्साह और जितने निष्ठा के साथ इस योग अभ्यासों को करता है, उतना ही शक्ति उसके अंदर प्रवेशती है। तो ऐसे हमने भस्त्रिका किया 5-7 मिनट, फिर कपालभाति करते हैं। कपालभाति सभी को मालूम है, हलके से इसमें 3 स्पीड होती है, भस्त्रिका में भी 3 स्पीड होती है। मध्यम भस्त्रिका हर व्यक्ति कर सकता है, जिनके लंग्स थोड़े वीक हो गए, उम्र बड़ी हो गई तो और स्लो करते हैं। मध्यम स्पीड ये थी भस्त्रिका की, स्लो। फिर फास्ट होती है, जिन लोगों को जिनकी आयु लंबी, आयु छोटी है, लंबी करनी है, तो ऐसे फास्ट करते हैं। इसे 2 मिनट करते हैं, पसीना आ जाता है एकदम, हृदय को इतनी ताकत मिलती है। इसी तरह से कपालभाति होती है। हमारे ऋषि मुनि इन प्राणायामों को किया करते थे अपने ध्यान के लिए। इससे हमारा मन बहुत शांत हो जाता है, चित्त की जो वृत्तियां होती हैं शांत हो जाती है, और शांत चित्त परमात्मा में प्रवेश जाता है। ये सीधा सीधा विज्ञान है। भस्त्रिका की बात पर कपालभाति, और हमारे शरीर के अंदर 8 चक्र बताए हैं, कई ऋषि मुनि 7 बताते हैं। 8 चक्रों का शोधन होता है इससे, और जैसे हमने भस्त्रिका प्राणायाम किया तो हृदय चक्र के ऊपर ध्यान रखा, और अब हम कपालभाति कर रहे। तो कपालभाति करते करते हमारे चक्र मूलाधार स्वाधिष्ठान मणिपुर, अगर आप में से जो व्यक्ति 20, 30, 35 ईयर के या बड़ी उम्र के, तो मूल बंद के साथ जब कपालभाति करते हैं, मूल बंद का मतलब वाह्य की जो पहली वाह्य में 3 अभ्यासन करते हैं, पहला मूल बंद, उड़ियान बंद, जलंधर बंद। तो पहला वाला अभ्यास मूल बंद के साथ ही अगर हम कपालभाति करते हैं, थोड़ा पेट के नीचे के भाग को ऊपर खींच लिया, वो खिंचा रहा, तो इससे बीमारियों में बहुत लाभ मिलता है। हम ऊर्ध्वरेखा बनते हैं, जन्मों जन्मों के बंधनों से हम मुक्त हो जाते हैं। तो इसे कपालभाति, कपालभाति किन्हें नहीं करना, जिन्हें हाई बीपी है, जिन्हें एसिडिटी है, कमर में दुखाव है, वह लोग कपालभाति बहुत धीरे करते हैं। इसके लिए 3 स्पीड होती है। अगर हाई बीपी है तो इसको बहुत स्लो। यानी कि पेट के ऊपर जरा प्रेशर ना आए, हल्का सा दबाया, श्वास लिया, हल्का सा दबाया। तो हाई बीपी वाले स्लो ना कर सके, नहीं बने तो नहीं करते, ये सावधानी। और कमर दुखा वाले आगे ही झुकते हैं, ये छोटी छोटी सावधानियां हरनिया वाले पीछे नहीं झुकते हैं। तो इस तरह से अभी हम कपाल भाति का अभ्यास कर रहे हैं। कपाल भाति यानी कि हमारी भांति भांति के अलग अलग भ्रांतियों से मुक्ति दिलाने वाला ये अभ्यास है। और इसमें जब हम करते हैं तो पहला चक्र हमारा मूलाधार, हम आंखें बंद करते हुए संकल्प करते हैं कि मेरा पहला चक्र मूलाधार सक्रिय हो रहा है। मूलाधार चक्र कहाँ होता है? हमारे नीचे के मूत्र ग्रंथि के बैक साइड। अगर समझ में ना आए तो सिर्फ धारणा करते हैं,
कि मेरा मूलाधार चक्र सक्रिय हो रहा है। ये सक्रिय नहीं होता तो व्यक्ति दुनिया के छोटे छोटे आकर्षणों में, खाने पीने भोगने की वस्तुओं में से मुक्त नहीं हो पाता। और जैसे ही हम इस अभ्यास को करते हैं, व्यर्थ के आकर्षणों से व्यक्ति मुक्त हो जाता है। इसीलिए हमारे ऋषि मुनि इन विद्याओं को करके अपने जीवन में सभी आकर्षणों से मुक्त होकर बुद्ध बन जाते हैं। जो दुनिया के आकर्षणों से मुक्त हो गया वो समझो बुद्ध हो गया। तो ये पहला अभ्यास हमने भस्त्रिका किया, दूसरा कपालभाति, पहला चक्र हमारा मूलाधार, दूसरा नाभि के थोड़ा सा साइड में नीचे की ओर। ये भी समझ में ना आए तो नाभि चक्र के ऊपर ध्यान करते हुए कि मेरा स्वाधिष्ठान चक्र सक्रिय हो रहा है। मेरा नाभि चक्र सक्रिय हो रहा, चलेगा। आंखें बंद और मेरा स्वाधिष्ठान चक्र सक्रिय हो रहा, ऐसी भाव दिशा के साथ स्वाधिष्ठान चक्र सक्रिय न हो तो व्यक्ति भय में जीता है, और स्वाधिष्ठान चक्र सक्रिय हो जाता है तो निर्भय जीवन व्यतीत। भगवान ने थोड़े थोड़े भय बनाए हैं ताकि व्यक्ति अपना नुकसान न करे। ये जो भी चक्र हैं, अगर सक्रिय नहीं होते तो समाज में हमें अपनी जिम्मेदारियां अपने आप में निभा सके। हम डर नहीं होगा तो व्यक्ति गुस्से में आकर खुद को मारेगा, दूसरे को मारेगा। शरीर में दर्द होता है तो दर्द के कारण डर लगता है, तो डर भी जरूरी है। लेकिन जब ध्यान करता है तो बोध पूर्वक उसके जीवन से डर निकलता है और कभी भी वो गलत कार्य नहीं करता। तो ये मेरा नाभि चक्र स्वाधिष्ठान सक्रिय हो रहा है। पूरा ध्यान उस ओर। प्राणायाम करते समय अगर हम अपने शरीर के कोई भी शरीर के अंग के ऊपर भी बीमारी, चक्रों के ऊपर तो हम दो दो पांच पांच मिनट ध्यान रखते हैं, कभी चक्रों के ऊपर, कभी रोगों के ऊपर, बीमारियों के ऊपर, उसके बारे में भी हम चर्चा करें। फिर हमारा मणिपुर चक्र, साथ साथ में ओम, मेरा मणिपुर चक्र सक्रिय हो रहा। समस्त डाइजेस्ट सिस्टम को हेल्थी बनाने के लिए मणिपुर चक्र बहुत लाभदायक होता है। फिर इसके बाद हमारा चौथा चक्र अनाहत चक्र, अनाहत हमने भस्त्रिका करते हुए किया। फिर विशुद्धि चक्र, विशुद्धि चक्र हमारा सक्रिय ना हो तो हमारी वाणी में बल नहीं होता, और धीरे धीरे ये सक्रिय होता है तो हमारी वाणी में बल आता है, मधुरता आती है और गले के सारे रोगों से मुक्ति हो जाती है। तो विशुद्धि चक्र के ऊपर ध्यान करते हुए हम अनुलोम विलोम करते हैं या कपालभाति करते हैं। संकल्प करते हैं मेरा विशुद्धि चक्र सक्रिय हो रहा है। फिर इसके बाद अनुलोम विलोम करते हैं, अनुलोम विलोम मेरा आज्ञा चक्र सक्रिय हो रहा है, ऐसी भाव दशा के साथ अनुभव कर। और हमारा छठा चक्र आज्ञा चक्र, आज्ञा चक्र हमारा सक्रिय होता है अनुलोम विलोम करने से। हमारे ऋषि मुनि सब बताते हैं कि इसका नाम आज्ञा चक्र हमने क्यों रखा, इसलिए रखा कि अगर हम इस चक्र को सक्रिय नहीं करते तो हम इंद्रियों की आज्ञा में जीते हैं,
डिसमिस एसएमएस मैसेज एसएमएस एसएमएस है डिसमिस तो मैं बात कर रहा था कि हमारा ये जो आज्ञा चक्र है अगर हम अनुलोम विलोम नहीं करते आज्ञा चक्र को सक्रिय नहीं करते तो हम इंद्रियों की आज्ञा में जीते हैं और जैसे ही हम अनुलोम विलोम करते हैं प्राणायाम करते हैं ध्यान करते हैं तो इंद्रियां हमारी आज्ञा में चलती हैं हम अपने स्वामी हो जाते हैं। योग से व्यक्ति कपड़ों से लोग स्वामी नहीं बनते। स्वामी जिसने अपनी इंद्रियों को कंट्रोल में किया कब हमें क्या काम करना है। हम किसी के इंद्रिय के गुलाम में गुलामी से मुक्त हो गया वो व्यक्ति स्वामी हो गया। इसीलिए हमारी भारतीय संस्कृति में यहाँ तिलक की व्यवस्था थी ताकि हम घड़ी घड़ी इधर देखते रहे तो हमारा आज्ञा चक्र सक्रिय और आज्ञा चक्र सक्रिय इधर ध्यान से भी होता है अनुलोम से भी होता है और श्वास के ऊपर ध्यान करने से भी होता है। फिर इसके बाद होता है ललना चक्र लास्ट में मस्तिष्क के इधर ऊपर वाले भाग में ये चक्र जब सक्रिय होता है तो हमारे जीवन में ध्यान ऊपर की ओर जाने लगता है प्रज्ञा चक्षु हमारे खुलने लगते हैं ज्ञान में वृद्धि होने लगती है। फिर इसके बाद आठवां चक्र सहस्त्रार पर जब ऊर्जा आती है तो व्यक्ति परमात्मा के सारे रहस्यों को जान लेता है उससे उसका मिलन हो जाता है। तो ये हमारे आठ चक्रों के बारे में बात की। अब ध्यान हमारे जीवन के अंदर हमने सवो ध्यान होते हैं परमात्मा को पाने के ओम का गायत्री मंत्र का ओम नमो शिवाय का हृदय के ऊपर ध्यान नाभि चक्र के ऊपर ध्यान शवासन का ध्यान सब आपको सिखाएंगे। लेकिन धीरे धीरे जब सब ध्यानों से हम आगे बढ़ते जाते हैं जब धीरे धीरे हम आगे बढ़ते जाते हैं ऐसे हमने अनुलोम किए। अब हम थोड़े पैरों को खोल लेते हैं। पैरों को खोलकर हल्के हल्के सूक्ष्म व्यायाम करेंगे उंगलियों आगे पीछे करते हैं। हमारे शरीर के अंदर जिस अंग को ऑक्सीजन नहीं मिलता वह अंग हमारा ब्रेक हो जाती है उसमें वह अंग निष्क्रिय हो जाता है। और जब सूक्ष्म व्यायाम करते हैं तो भी डीप ब्रीदिंग के साथ जो व्यक्ति ये छोटे छोटे सूक्ष्म व्यायाम प्राणायाम के साथ करेगा वो कभी भी जीवन में उसके एक एक अंग साथ नहीं छोड़ेंगे। वो सदैव जब तक जिएगा तब तक उसके घुटने पैर पंजे हृदय आंख नाक कान सब काम करते रहेंगे। पंजे को सहज योग बहुत आनंद के साथ सहज स्वभाव के साथ जरा भी बढ़ आए अगर बढ़ आया तो योग के प्रभाव आधे रह जाते सहज योग। इसलिए इसको कहा गया सहजता से जितना बनी उतना करते हैं और फिर इसको विरुद्ध दिशा में करते हैं। फिर साइड को लेकर
इस तरह से छिटक देते हैं। मैंने महसूस किया है अपने जीवन में योग से, नेचुरलोपैथी से, नेचुरलोपैथी हम अपने घर परिवार में रहकर भी उसको सीखकर हम अपने जीवन पर उसका उपयोग करके अपने को स्वस्थ बना सकते हैं। नेचुरलोपैथी यानी कि प्रकृति ने जैसे शुद्ध चीजें उपलब्ध कराई हैं उनको धारण करना। भगवान ने जो हमें शुद्ध ऑक्सीजन दिया है उसको एसी वाला नहीं लेना, पंखे वाला नहीं लेना, बाहर का शुद्ध ऑक्सीजन यानी कि नेचुरल वायु, नेचुरल प्राणवायु, नेचुरल पानी, नेचुरल वाटर, और नेचुरल वाटर के साथ नेचुरल वनस्पतियां बाजार में मिल जाती है। अगर आपके घर में तुलसियां होती हैं तो तुलसी का काढ़ा बना के पिए, और फिर उसके बाद वनस्पतियों में जो भी लवंग है और तज है, फिर वहां तो हार सिंगार, नगोड़, ये सब काढ़े नहीं मिलते होंगे, श्वसारी, कई लोग तो यही इंडिया से मंगा लेते, ऑनलाइन आजकल तो जो मांगो दुनिया से मिल जाता है। तो ऑनलाइन कुछ उकाड़े नेचुरल, सुबह उठकर चाय की जगह वो नहीं, हमारा पूरा ये शरीर अंग्रेजी चाय से बहुत खराब हो जाता है, हृदय के लिए बहुत नुकसानदायक होती है, उसके विकल्प में ग्रीन टी तो आजकल विदेशों में बहुत पीते हैं, लेमन टी पीते हैं, लेकिन पतंजलि की दिव्य पे आती है, उसको दूध में डालकर भी ले लेते हैं, पानी में भी ले लेते, और फिर साथ में श्वसारी उकाड़ा हर किसी को लेना चाहिए, वो कफ बनने नहीं देता और कफ से मुक्ति दिलाता है और हृदय को बहुत ताकत देता है। तो ये छोटी छोटी नेचुरल चीजें सुबह उठकर भी, पिज्जा से हमारी पिज्जा खराब होती है, बर्गर यानी कि बर्बादी का घर, नेचुरल चीजें जितनी हम लेंगे हमारा शरीर उतना स्वस्थ रहेगा। अब हमारे शरीर के अंदर क्या होता है, हमारे शरीर के अंदर जहां जहां हलचल होती है वो अंग हमारा ठीक से कार्य करता है, कभी भी बैठा जीवन बीमारियों का घर बन जाता है, और हलचल चलती रहती है तो शरीर कार्य करता रहता है, फिर स्थित होना से हिरेन भाई को देख इसे कर। ये स्थित कोण आसन इतना अच्छा है कि इसको करने से हमारा हृदय 100 साल तक काम करने लगता है। महाराज जी बताते हैं जो लोग ये 100 बार अभ्यास करते हैं तो इनके हृदय को जैसे पीछे झुकते हैं, पीछे की ओर जाते हैं तो हृदय के अंदर एक प्रेशर आता है, वहां प्रोसेस होने लगता है, हमारे हाथों को, खंभों को, सभी को ताकत मिलती है। तो ये 100 बार रोज किया करें, जो 100 बार करेंगे उनका वजन भी कम होगा, जिनका वजन कम होगा उनकी बॉडी को स्ट्रेंथ मिलेगी। फिर गोल गोल घंटी, गोल गोल घंटी हिरेन भाई को देखकर पूरा नीचे पीछे चले जाते हैं, श्वास छोड़ते हुए नीचे जाते हैं, लेते हुए ऊपर आते हैं। पहले थोड़ा थोड़ा आपको करा देते हैं, फिर एक गीत के साथ हम, मैं आपके साथ करूंगा, तो ये हिरेन भाई पहले आपको सिखा देते, फिर विरुद्ध दिशा में करो, फिर दूसरे राउंड में हम सब साथ में करेंगे, फिर पश्चिम ताड़ासन करते। ये अभ्यास हम रोज करेंगे तो हमारा माथा घुटन से अड़ेगा, और घुटन से अड़ेगा माथा तो कभी भी आपकी कमर अकड़ेगी नहीं, फ्लेक्सिबल रहेगी, आगे पीछे झुकते रहेंगे तो कमर फ्लेक्सिबल रहेगी, कभी भी अकड़ेगी नहीं तो कमर को काम नहीं होगा। फिर इसके बाद बटरफ्लाई, और हर आसन ये बटरफ्लाई आसन भी हम गहरी डीप ब्रीदिंग के साथ कर रहे हैं, फिर थोड़ी देर के बाद करें। ये आपको मैं बता दूं, मुट्ठी खोलनी व बंद कर, हम कम से कम हमारे शरीर के अंदर 100 सांधे होते हैं, हमारी 10 उंगलियों में
तीन तीन सांधे, 30 सांधे इसमें हो गए, 30 जॉइंट्स हमारे पैरों की उंगलियों में हो गए, फिर घुटन का सांधा हमारे हिप्स का, फिर गर्दन के, ऐसे न जाने 100 जॉइंट्स होते हैं, 100 जॉइंट्स हमारे फ्लेक्सिबल रहते हैं, ये सूक्ष्म व्यायाम से। फिर मुट्ठी गोल गोल, आगे पीछे आगे पीछे, फिर ऐसे साइड, फिर दोनों हाथ ऊपर नीचे, और फिर विलोम पीछे, फिर दोनों हाथों को बांध के, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे। ये अभ्यास आपको बता दिए, और फिर हम थोड़ी देर के बाद ये सूक्ष्म व्यायाम करेंगे, और अब फिर से हम थोड़ा सा प्राणायाम करते हैं। स्वामी जी के योग में औरों के योग में थोड़ा फर्क था। सारी दुनिया योग तो करती थी, लेकिन वो सोचती थी कि ऋषि मुनि करते हैं, गुफाओं में तपस्वी करते हैं। महाराज जी ने कहा नहीं, जो योग करेगा वह योगी हो जाएगा। और महाराज श्री जी ने इसे गुफाओं से बाहर निकाला, और हर व्यक्ति को योग करने का एक प्लेटफॉर्म दिया, उन्होंने मनोबल उनको दिया, योग को सरल करके, सरल पैकेज बना के हर व्यक्ति उसको लाभ उसका अपने जीवन पर ले सके, इस तरह से उसे एक्सप्लेन किया। तो पहले लोग कहा करते थे कि आसन तो खूब करो, लेकिन प्राणायाम 30 बार कपाल भाति। लेकिन महाराज जी ने कहा जितनी बीमारी ज्यादा हो उतना हम कपाल भाति ज्यादा कर सकते। मैंने 3 बीमारियां बताई, उसके अलावा व्यक्ति को डायबिटीज है तो कपाल भाति आधी से 1 घंटा कर सकता है, अनुलोम विलोम डिप्रेशन अनिद्रा की तकलीफ है तो 1-1 घंटा कर सकता है। ये अनुलोम विलोम प्राणायाम तो इतना इफेक्टिव है, मेमोरी इतनी शार्प करता है कि अद्भुत इसकी महिमा। अनुलोम विलोम जब करते हैं तो हमारा मस्तिष्क 10 गुना ज्यादा, हमारे मस्तिष्क के अंदर 100% ये बात सत्य है कि आपने भी कई बार सुना होगा योगी आत्माओं से कि भगवान ने हमारी 10% मस्तिष्क की शक्ति जागृत रखी है, 90% शक्ति हमारी सुषुप्त अवस्था में पड़ी रहती है, और वो जागृत होती है। भगवान ने उसको रिजर्व कोटे में इसलिए रखा है कि भगवान को पता था कि धीरे धीरे भौतिक युग आएगा, बच्चे बचपन से ही मोबाइल में अपने मस्तिष्क की सारी शक्ति को वापर लाते, बड़े होंगे तो कैसे जिएंगे, फिर से उनको उसको रिकवर कैसे करेंगे। तो भगवान ने वो शक्ति रिजर्व कोटे में रख दी, अगर उनकी शक्ति पूरी वापरा गई तो उसको फिर से एक्टिव करें, छुपी हुई शक्तियों को जागृत करें। तो अनुलोम विलोम के द्वारा वो शक्ति फिर से जागृत होती है, 90% ज्ञान छुपा हुआ, और इससे इसलिए जब अनुलोम विलोम करते हैं तो हमारी मेमोरी याद शक्ति जब उम्र बढ़ जाती है तो फिर से, मैं बहुत ज्यादा व्यापार करने के कारण और दिमाग का बहुत इस्तेमाल करने के कारण मेरी याद शक्ति तो लगभग 42-45 साल में बहुत भूलने की आदत हो गई। बचपन में मैं भूलता नहीं था, पिक्चर देखी तो 20-20 साल तक उसकी स्टोरी याद रहती, लोगों की मजाक भी उड़ाता था, अरे आप भूल जाते हो, आप तो मजाक करते हो, भूलना तो हम उसको तो होता नहीं, हम तो कोई चीज भूलते नहीं। लेकिन जब हम मस्तिष्क का पूरा इस्तेमाल कर लेते हैं तो हम फिर सब भूलने लगते हैं, फिर इसके कारण डिप्रेशन, बहुत आत्मग्लानि होती है, सब चीजें भूल जाते हैं। तो मैं यहाँ तक कि कई बार पड़ोस में कौन बैठा है नाम भूल गए, फैक्ट्री में अभी कोई काम लेके अंदर गया, किसी ने आवाज लगाई, अरे काम किससे अंदर जा रहा था, याद ही नहीं। तो इतनी ज्यादा याद शक्ति कमजोर हुई, और अनुलोम विलोम से फिर मैंने अपनी याद शक्ति को जागृत किया। इसका मतलब यह है कि छुपी हुई शक्तियां अनुलोम विलोम से जागृत होती। जो व्यक्ति अनुलोम विलोम भूत करेगा उसको नींद अच्छी आएगी। अब मुझे ये प्रॉब्लम हुई तो मुझे नींद नहीं आती थी 42-44 वर्ष की उम्र में, बड़ा तनाव आता,
एक गोली दो गोली अंग्रेजी खाओ निंद्रा अनिंद्रा की, फिर उससे नींद नहीं आती थी कुछ दिन, फिर और गोली ज्यादा लो तब नींद आए, ऐसे फिर डोज पे डोज बढ़ता जाता। एक बार परम पूज्य महाराज जी से सुना कि ये नींद की गोली हमारे लीवर हमारी किडनी को खराब करती है। मैंने तर्क छोड़ दी और योग किया, लोम विलोम किया, ध्यान किया और नींद अपने आप स्वाभाविक नींद फिर से शुरू हो गई। तो अनुलोम विलोम में बड़ी शक्तियां छुपी हुई है, ये हमारी पूरी जो 90% शक्ति को जागृत करके हमें सही तरीके से जीना सिखाता। और योग करने की सबसे बड़ी बात है कि हमारा जीवन किस कोई अगर कोई संत महात्मा किसी से भी पूछता है, कई बार हम भी आध्यात्मिक ट्रेनिंग में जाते हैं तो संत महात्मा पूछते हैं कि भाई भगवान ने आप क्यों भेजा, भगवान ने सही जवाब इसका कई लोग बताते हैं और वो सही जवाब यही है कि खूब जीवन में आनंद लो और आनंद को बांटो, खुश रहो और खुशियां बांटो, यही जीवन का मकसद है और कोई मकसद ही नहीं है। भगवान का नाम लो, खूब स्वाध्याय करो, प्रेम करो दुनिया से, कोई गलत काम ना करो, सब उसी में आ गया। और जो व्यक्ति बेवजह परेशान रहता है वो भगवान की अनमोल रत्न मनुष्य जाति का अपमान करता है। किसी भी कारण से हमें दुखी नहीं होना और बिन कारण खुशी खुश रहना है। तो ये हमने अनुलोम विलोम किया फिर से थक गए तो फिर से सूक्ष्म व्यायाम करेंगे गीतों के साथ करेंगे, गीत हमारे जीवन को बड़े ही आनंद में ले जाते हैं, इससे हमारा हीमोग्लोबिन और जिसे कहते हैं आनंद अमृत बरसने लगता है, इंडोर्फिन नामक केमिकल्स शरीर के अंदर भरने लगता है, इंडोर्फिन नामक केमिकल्स हमें आनंद देता है, तो ऑटोमेटिकली गीतों से हमारे जीवन में ग्रोथ करता है, इसलिए लोग संगीत के साथ योग करते हैं। तो हम सूक्ष्म व्यायाम करेंगे और एक सुंदर गीत के साथ Thank you.
सांस को होल्ड करके मस्तिष्क के ऊपर प्रेशर देते हैं, पहले सामने फिर इधर चारों तरफ से, जैसे आपको पीछे से शुरू किया कुछ हो, तो इसे हमारे मस्तिष्क के आज के युग में बीमारियों का सबसे बड़ा कारण है लेस ऑक्सीजन सप्लाई, सबसे बड़ा कारण। लोग ऑक्सीजन लेते नहीं, घरों में कैद रहते हैं। और दूसरा सबसे बड़ा कारण है स्ट्रेस। तीसरा सबसे बड़ा काम है कि हम आहार शुद्ध नहीं लेते, गलत ईटिंग, गलत आहार। तीन चीजों को अगर हम ठीक कर दें तो भगवान ने हमारा ये शरीर इतना लोखंडी दिया, इतना मजबूत दिया है कि इसको हम चाहें तो कम से कम 100 वर्ष तक ठीक रख सकते हैं। अमेरिका की प्राणवायु बहुत अच्छी है, वहां ऑक्सीजन बहुत कम है, वहां व्यक्ति चाहे तो बहुत अच्छे से अपना जीवन व्यतीत कर सकता है। तो फिर से हम थोड़ा सा कपालभाति करते हैं और सुनते रहते हैं। और आज मैं आपको कई टाइप के ध्यान सिखाता हूँ। एक तो हमने चक्रों के ऊपर ध्यान अभी मैं आपको कराता हूँ। तो चक्रों के ऊपर ध्यान कैसे करते हैं कि आंखें बंद कर लेते हैं, 1-2-3 बार एक एक चक्र के ऊपर ध्यान करते हुए उस चक्र के ऊपर ध्यान हमें भावना करनी है कि मेरा मूलाधार चक्र सक्रिय हो रहा है और ओम का उच्चारण करते हैं। मेरा मूलाधार चक्र सक्रिय हो रहा है। फिर उसके बाद मेरा स्वादिष्ट सक्रिय हो रहा है। मेरा मणिपुर चक्र सक्रिय हो रहा है। जिस चक्र की आप भावना करें उस और ध्यान भी इकट्ठा करें। मेरा अनहद चक्र सक्रिय हो रहा है। मेरा विशुद्धि चक्र सक्रिय हो रहा है।
मेरा आज्ञा चक्र सक्रिय करो। मेरा ललना चक्र सक्रिय करो। मेरा सहस्त्रार चक्र सक्रिय करो। ऐसे हम 11-11 बार एक चक्र के ऊपर मंत्रों का उच्चारण करते हैं। गायत्री मंत्र का भी कर लेते हैं, जो मंत्र जिसे अच्छा लगे उससे कर लेते हैं और फिर थोड़ी देर रुक जाते हैं। फिर जब रुक जाते हैं तो फिर मंत्र का उच्चारण नहीं करना, फिर श्वासों के ऊपर ध्यान। मंत्र इसलिए है कि हमारा मन शांत हो जाए और फिर श्वासों के ऊपर ध्यान करें। तो ये हमने ध्यान सिखाया आपको ओम गायत्री मंत्र का। गायत्री मंत्र में भी हम अपने चक्रों का ध्यान करते हुए करते हैं तो गायत्री मंत्र और इफेक्टिव हो जाता है। फिर इसमें महामृत्युंजय का भी कर पाते हैं, जो आपको ठीक लगे ओम नमः शिवाय का भी कर लेते। बहुत सारे मंत्र हैं और मंत्र हमें पहली स्टेज पर ले आते हैं कि हम बाह्य चित्त हमारा शांत हो जाता। फिर अंतःकरण हमारा शांत करना हो, कभी हमारे जीवन में दुख आए ना, तो उसके लिए होता है विपस्सना ध्यान। हमारे भारतवर्ष की सबसे बड़ी देन भगवान बुद्ध की, उससे पहले भी विपस्सना ध्यान होता था लेकिन कहीं ना कहीं उसकी शुद्धता चली गई थी और फिर से विपस्सना ध्यान भारत में बहुत ऊंचाइयों पर अभी चल रहा है। लोग 10-10 दिन का तप करने जाते हैं, फिर 60-60 दिन 30-30 दिन तक मौन रहकर तप करते हैं और बहुत सरल तप है। और पहली स्टेज उसकी होती है कि बस बैठे हैं तो श्वासों के ऊपर ध्यान। थोड़ी देर के बाद मैं आपको 2-3 मिनट वीडियो ऑडियो भी लगाऊंगा और सदगुरु खुद आपको बताएंगे 2-3 मिनट का हम लास्ट में ध्यान करेंगे। तो इस तरह से हमने पहली ध्यान की स्टेज सीख ली, लेकिन ध्यान करने के बाद हमको करना क्या ये हमको पता नहीं होता। मैंने भी वर्षों ध्यान किए लेकिन मुझे पता नहीं, जब भी मैं ध्यान करने बैठूं तो पुरानी पुरानी बातें याद आती, सबको याद आती। फिर आदमी सोचता है ये तो मुझसे ध्यान ठीक नहीं हुआ, उसको ये नहीं पता है कि ये तो बहुत शुभ हो रहा है। पुरानी चीजें याद आती हैं, दुख आता है, वो सब जो अचेतन मन में था, श्वासों के ऊपर ध्यान करने से अचेतन मन में जो कचरा पड़ा था, जो डिपोजिट संस्कार पड़े थे, वो कर्म बन के हमारे मरते दम तक हमारा साथ देते पड़े रहते। कोई भी कर्म ऐसा होता है जिसमें हम बंध जाते हैं, यानी कि दुख हमारे जीवन में आया तो वो बंधन बन गया। अगर हम किसी ने हमें गाली दी, हम दुखी नहीं हुए तो वो बंधन नहीं हुआ, हमने उसको इजली ले लिया, वो चला गया। अगर हम उसमें दुखी हो गए तो अंदर अंदर हमारे उसके प्रति वैर चलता है कि अब हम इससे कैसे बदला लें, इसने तो हमें बहुत दुखी किया, और वो संस्कार बन के अचेतन मन में डिपोजिट हो जाता है। करोड़ों संस्कार पड़े रहते हैं विचारों के, और जैसे ही ध्यान करते हैं तो वो बचपन से लेकर जवानी बुढ़ापे तक की यादें सब उभर उभर कर आती हैं। दुख वाली आती है तो दुखी होते हैं, खुशी वाली आती है, अरे वो दिन कितने अच्छे थे तो बड़ी खुशी होती है। हम गलत जो दुख देने वाले विचार है उनमें भी दीपायमान हो जाते हैं और अच्छे वालों को चाहते हैं और आए और उनको भगाना चाहते हैं और वो हो नहीं पाता। विचारों से जितना हम भागेंगे वो हमारे उतना पीछे पड़ जाते हैं। तो विचारों को श्वासों के ऊपर ध्यान करते हुए देखना होता है और देखते देखते एक भाव प्रकट करना होता है कि ये अनित्य है,
ये विचार ये दुख अनित्य है और खुद को समता में ले आना, यानी कि स्थिर कर देना धीरे धीरे करते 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 श्वासों, फिर ध्यान श्वासों के ऊपर ले आना है। हमारे ऋषि मुनियों ने देखा कि अगर हम किसी मंत्र के ऊपर ध्यान करते हैं तो हमारा बाह्य चित्त शांत हो जाता, लेकिन जो अंदर डिपोजिट पड़े हुए विचार हैं उनको कैसे निकालें, तो श्वास आती जाती श्वास का हम जब निरीक्षण करते हैं तो श्वास क्या है कि हमारे अचेतन मन में भी वो जाती है आती है, तो अचेतन मन से सारा कुछ निर्झरा होती रहती है, उन विचारों के उभर उभर के आते हैं। तो श्वासों के ऊपर ध्यान से सबसे बड़ा फायदा यह है कि ध्यान वही सार्थक होता है जो सर्वकालिक हो, सनातन हो, जो हर काल में एक जैसा हो, जो कोई धर्म संप्रदाय जिसमें कोई जुड़ता ना हो, कोई शब्द भी ना हो, जिसमें कोई स्वरूप भी ना हो, कोई रूप भी ना हो। अब कोई व्यक्ति माँ की तस्वीर, कोई राम की, कोई कृष्ण की, अरे ये तो हमारे पूर्वज थे, ये हमारे ऋषि मुनि थे, हमें भी वैसा बनना है। तो हमें वैसा बनना है तो एक ही रूप रख के अगर हम ध्यान करते हैं तो सिर्फ रूप से काम नहीं बनता, काम बनता है हम उन जैसे बने। और फिर हो क्या बात जाती है, आज जैसे पूरे वर्ल्ड में चल रहा है कि मेरा धर्म श्रेष्ठ, मुस्लिम बोलेगा मेरा धर्म श्रेष्ठ, हिंदू कभी अपने धर्म का इतना अहंकार नहीं करता, उसके पास तो हजारों देवी देवता हैं तो भी उसे पछा जाता है, ये हिंदू की एक गरिमा। लेकिन फिर भी जब आदमी सच्चे ध्यान में जाता है तो उसे सब कुछ छोड़ना, फिर तो सिर्फ श्वासों के ऊपर ध्यान। और भारत में ऐसी आवश्यकता है, पूरे वर्ल्ड को अगर धर्म जाति से मुक्त करना है तो ओनली फॉर श्वासों के ऊपर कंसंट्रेशन करते हुए हम अपने विकारों से मुक्ति पा सकते हैं। ये विचारों से बाहर के जो भी हम साधन अपनाते हैं वो हमें विचारों से मुक्त करते हैं, और जब हम श्वासों के ऊपर ध्यान करते हैं तो वो अंतर मन के विकारों से मुक्त करते हैं। एक हमें विचारों से मुक्त करते हैं और एक हमें अंतर के विकारों से मुक्त करते हैं। हमने सुना है कि भगवान को पाने के लिए काम क्रोध लोभ मोह माया अनुलोम विलोम सभी करते हैं, ये तीन चीजें पांच चीजें बाधा बनती है, लेकिन अब इनको निकाले कैसे ये किसी को पता ही नहीं। जब श्वासों के ऊपर ध्यान रखते हैं तो हमारे अंतःकरण में जो भी दोष है विकार है उनसे हम मुक्त होते हैं। तो आप सभी सद्गुरु गोयनका जी विपस्ना का बहुत अच्छा ध्यान सिखाते हैं, आप धीरे धीरे उनका अनापान सति अभी मैं लगाऊंगा और आपको थोड़ी देर कराऊंगा भी। तो दो तीन मिनट का आपको ध्यान कराते हैं, थोड़ी उनकी वाणी आपको ख्याल आ जाए। हाल से मार कर बैठा है, आराम से सुख पूर्वक जिस आसन में आराम से बैठ सकते हैं उसी आसन में बैठे,
कमर पेट गर्दन सिर आंखें बंद रखें। ध्यान के समय हमेशा आंखें बंद रहनी चाहिए। ये खुलेगी तो मन भटक जाए, तो आंखें बंद ही रहे। जो लोग ऐनक लगाते हैं वो ऐनक उतार कर ध्यान करेंगे। भी बंद रखें, सांस मुंह से नहीं लेना है, नासिका से लेना है। सारा ध्यान नासिका के द्वारों पर। सारा ध्यान नासिका के द्वारों पर केंद्रित करके शांति रहे। सांस भीतर आ रहा है रहा है, बाहर जा रहा है तो जा रहा है, यही जानना। बस इसे जानते रहें, निरंतरता से जानते रहें, बड़े ध्यान से जानते रहें। सांस बाएं नासिका में से गुजर रहा है, दाहिनी नासिका में से गुजर रहा है, जो दोनों नासिकाओं में से गुजर रहा है। ध्यान से ध्यान से जाने। तो बदलने की कोशिश नहीं करें, बायां है तो बायां है, दाहिना है तो दाहिना है, कोई क्या नहीं। ये बस जानना ही है। सांस लंबा है छोटा है तो छोटा है, उसे भी बदलने की कोशिश नहीं करें। केवल जानना है, केवल जानना है। थोड़ी देर के बाद फिर मैं कहूंगा तो ये ध्यान बहुत ऊंचा ध्यान है, इससे हमारे जन्मों जन्मों के बंधनों से हमें मुक्ति मिलती है। भगवान ने मनुष्य को चार चाबियां दी हैं, अगर वो पुरुषार्थ न करे तो वो पशु बन जाता है, और अगर पुरुषार्थ करे योग अभ्यास करे तो दूसरे जन्म में मनुष्य बन जाता है। और अच्छा अपने जीवन को समाज के कल्याण के लिए लगाए तो वो देवता बन जाता है, और ऊंचा अगर वो ध्यान को स्थापित हो जाए तो उसको मुक्ति मिल जाती है। तो चार चाबियां हर किसी के जीवन में होती है, चाहे अपनी जो चाबी खोले तो इस तरह से योग अभ्यास हम बहुत ऊंचाइयों की ओर ले जाता है। फिर से हम थोड़ा कपाल भाती कर लेते हैं। और फिर पैरों को खोल लेते हैं। पैरों को खोल के आपको मंडूकासन सिखाते हैं। मंडूकासन हमारी डायबिटीज से हमें मुक्ति दिलाने के लिए बहुत अच्छा होता है, हमारे पेट को हेल्थी बनाने के लिए बहुत अच्छा होता है। वज्रासन में बैठकर हमें योग अभ्यास करना चाहिए। महाराज जी बताते हैं अगर वज्रासन में नहीं बैठ सकते तो इस तरह से बैठकर भी हम योग कर सकते, और एड़ी के ऊपर बैठ जाए तो गोमुखासन आधा हो जाता है। पूरा गोमुखासन भी हम करते हैं, आधा वाला भी करते हुए हम कपालभाति कर लेते हैं, तो इससे मूल बंध लग जाता है। मूल बंध एक ऐसी विद्या है, महाराज श्री जी का जब भी आप देखेंगे तो ज्यादातर उनके फोटो होते हैं पेट दबाव। पेट दबाने से अगर किसी को भी 100 साल तक जीना है तो उसके कुछ सूत्र आपको बता दूं। एक तो सुबह उठकर हर दिन योग अभ्यास करना, और मूल बंद दिन में भी भूखे पेट हो तो
नाभि के नीचे के भाग को ऊपर खींच देते हैं, जैसे महाराज जी का पेट आपको दिखता ही है कि उनका पेट अंदर दबा हुआ रहता है, ऐसे पेट को अंदर दबा लेना। वो हमें बताते हैं कि ये विद्या अपनाने से आप बहुत अच्छी तरीके से, जैसे कीचड़ में कमल रहता है खिलता रहता है, इसी तरह से आप में चारों तरफ खूब गंदगी होगी लेकिन आप खिलते रहेंगे गुलाब की तरह। तो ऐसा आपको मजबूत बना देगा, शक्तिवान बना देगा, इससे लंबी उम्र तक आपको बाथरूम की दिक्कत भी नहीं होगी, घड़ी घड़ी बाथरूम आना और काफी सारी प्रॉब्लम है, शरीर धुआना, लेडीजों को जेंट्सों को ये प्रॉब्लम होती है, बहुत अच्छा है, कई बवासीर बदंदर तक की बीमारियों से होती है। और फिर वज्रासन में बैठना, शरीर को लोखन जैसा बनाना, ये वज्रासन में बैठ के भी हम कपाल धोते हैं, हम लोग करते हैं। आसन, प्राणायाम और साथ में ध्यान, ये तीनों चीजें जुड़ जाती हैं तो बड़ी इफेक्टिव हो जाती है, क्योंकि हमें एक दो घंटा तो ध्यान वो कर योग तो करना ही है, क्यों ना हम उस को समय को भगवान के ध्यान के लिए लगा दें। और भगवान का ध्यान कोई स्वरूप में नहीं होता, वो निराकार होता है। अब सारी दुनिया कोई बोलेगा मुझे कृष्ण नजर आते हैं तो मेरा ध्यान सच्चा, कोई बोलेगा मुझे राम नजर आते हैं तो मेरा ध्यान सच्चा, कोई बोलेगा दुर्गा, ये सबके अगर आज मेरे पास समय नहीं है, ये जो हमारे देवी देवताओं के नाम भी हम सुनते हैं ना, इनमें भी गहरे रहस्य छुपे हुए। हम सुनते हैं काली माँ, काली माँ का मतलब क्या है पता है आपको? काली माँ का मतलब है कि जब उसको बहुत गुस्सा आया ना तो वो काली का रूप धारण कर लेता हर व्यक्ति गुस्से में। और जब काली माँ बहुत गुस्से में आई तो उसने अपने पति शिव के ऊपर पैर रख दिया और उसने देखा नहीं, इसका मतलब क्या? ये सारी कहानियां हमें दर्शाती हैं कि जब व्यक्ति गुस्से में होता है तो अपने ही मंगल के ऊपर पैर रख देता है, अपना ही मंगल अपने पैरों में कुचल देता है। और फिर काली माँ क्यों दुखी होती है? बोलती है कि असुर से मुझे लड़ना है, असुर मुझे परेशान करते हैं, हमारे असुर कौन है, हमें जो गाली देता है वो हमारे लिए असुर हो जाता है। फिर हम उससे मुक्ति पाने के लिए हम खुद उसको 10 जवाब देते हैं। और फिर उसमें बताते हैं कि जब वो असुरों को मारने जाती है तो एक असुर की गर्दन काटती है, उसका ब्लड नीचे जमीन को टच करता है, फिर एक असुर जिंदा हो जाता है। तो वो देखती है कि अब मैं कैसे इनको मिटाऊं असुरों को, तो उसे ख्याल आता है कि अब इनका ब्लड जमीन पर गिरता है तो ये जिंदे होते हैं, अब इसका ब्लड मैं पी जाऊंगी। और अपनी जीभ बड़ी करके उनको मारती है और सारा ब्लड पी जाती है, कहानी है। और फिर इसने सारे असुरों का नाश किया, नाश करके फिर इसका नाम रखा गया दुर्गा। दुर्गा का मतलब उसने दुर्गम काम किया अपने असुरत्व के ऊपर विजय प्राप्त। हमारे जीवन में भी बहुत सारे असुरत्व, क्रोध, लोभ, मोह होते हैं, हम इनसे जितना मुकाबला करते हैं उतने ये बढ़ते जाते हैं। इनसे मुकाबला नहीं करना, इनको देखते रहना है। अगर देखते रहेंगे तो इनका बीज फिर से अंकुरित नहीं होगा, नहीं तो एक किसी ने हमें गुस्से की बात कही तो हम 10 जवाब देते हैं, 10 बीज तैयार। तो इस तरह से उसका नाम काली माँ से दुर्गा पड़ा, दुर्गम काम किया से दुर्गा पड़ा। फिर वो उसने देखा और फिर हजारों लोगों को तारा, इतनी उसको राहत मिली। फिर उसका नाम पड़ा दुर्गा का तारा, तारा यानी कि उसने दुनिया को तारा, ऐसी शांत हो गई हो, ऐसी निर्मल हो गई। तो जो व्यक्ति अपने गुस्से से खुद को मुक्त करता है वो दुर्गा बन जाता है, तारा बन जाता है। ऐसे हमारे ऋषि मुनि के जो भी नाम पड़े, उन्होंने बड़ा तप किया, तप करके ही उन्होंने अपने जीवन को बदला। हम वो तप तो करते नहीं, सिर्फ उनकी तस्वीर दिमाग में रख लेते, तस्वीर से अगर दुनिया बदल जाए तो बस क्या कहना। चलो मंडूक आसन करते हैं, हरिन भाई को देख के आप मुट्ठी को
ऐसे मुट्ठी को बंद करो, नाभि के पास लगा के श्वास छोड़ के नीचे झुक लिया और नीचे मंडुकासन में झुक कर कपाल पति करते रहते हैं। जिनको डायबिटीज हो वो इन अभ्यासों को 10-10 मिनट करता है। अगर एक एक मिनट नीचे झुक कर ऊपर होता है 10 बार ऐसे होना है। एक एक अभ्यास को 10 बार करते हैं डायबिटीज से हम मुक्त हो जाते हैं। और डायबिटीज से मुक्ति पाने के लिए मधुनाशिनी, मधुकल्पवटी और कपालभाति 1 घंटा करते हैं तो 100% डायबिटीज से मुक्त हो जाते हैं। इसमें मेथी खाते हैं, अमृत मेथी का इस्तेमाल करते हैं, हल्दर मेथी सौंठ खाते हैं तो 100% कहीं नीम हो तो नीम के पानी का रस, नहीं तो नीम की गोली आती है। सहजता से 100% हम डायबिटीज से मुक्त हो जाते हैं। मधुग्रीट भी अभी बहुत अच्छा उसका नया वर्जन आया है तो ये हम अभी आपको एक एक दो दो बार करके दिखा रहे हैं। इसको आधा आधा एक एक घंटा हर दिन करें तो जिनको डायबिटीज है तुरंत नॉर्मल हो जाते हैं। डिप्रेशन तनाव नहीं रखना, डिप्रेशन तनाव से डायबिटीज बहुत अप होता है फिर ऊपर हो जाते हैं। फिर दूसरा अभ्यास इसका हथेली के ऊपर, हथेली श्वास को बिल्कुल बाहर फेंक देते हैं, नीचे झुक जाते हैं, नजर सामने की तरफ रहती है, धीरे धीरे कपालभाति चलता रहता है और पूरा ध्यान पैनक्रियाज की ओर, मेरा पैनक्रियाज एक्टिव हो रहा है। कम से कम 1 मिनट रुकते हैं, 2 मिनट रुकते हैं तो और अच्छे, और फिर ऐसे 10-10 राउंड करते हैं। फिर वक्रासन, एक पैर को वार भी है और विरुद्ध दिशा के हाथ से पीछे वाला हाथ और नजर पीछे करके पीछे के हथेली को देख लेते हैं, इतना तो लंबी स्थिति और कपाल भाति चलती है। जितना ज्यादा समय करेंगे ज्यादा लाभ मिलेगा, आपको बहुत कुछ बताना है इसलिए थोड़ा जल्दी करा है। फिर दूसरी साइड ऐसे और फिर इसका एक दूसरा वर्जन होता है प्रेस खोल दे। फिर गौमुखासन, गौमुखासन में हमारा ये टखना इसके ऊपर हम बैठ गए, नितंब इसके ऊपर आ गया, दूसरा पग हमारा ऊपर, घुटन के घुटन टच हो गए और जो पग ऊपर है उसका हाथ ऐसे पीछे, दोनों हाथों को आपस में मिला पीछे मेरे दोनों हाथ में और थोड़ी देर रुकते हैं और इससे भूल बंद भी बहुत अच्छे से लगते हैं। ये अगर हम 2-2, 5-5 मिनट 10-10 मिनट करते हैं ऊर्ध्वरेता बनते हैं। आपने भी हमने भी बहुत बचपन से सुना होगा नीचे जाती ऊर्जा हमें काम की ओर ले जाती है, ऊपर जाती ऊर्जा हमें राम की ओर ले जाती है, परमात्मा की ओर ले जाती है, परमेश्वर की ओर ले जाती है। मूल बंद लगाते हैं तो हमारा वहां ऊर्जा का हम स्थान को ब्रेक कर देते हैं, ब्रेक हो जाती है तो ऊपर की ओर आती है, उसको बंद कर देते हैं। इसका इसलिए इसका नाम रखा है मूल बंद। तो ये एक पैर के ऊपर हमारे ऋषि भी यही तो करते थे और क्या तप थे, आप करेंगे तो आप तपस्वी बन जाएंगे। जो पैर ऊपर है उसका हाथ ऊपर बाकी पीछे से हाथ लेते हुए खोल लेते हैं। फिर इसके बाद अगर किसी से ये अभ्यास नहीं बनता, बहुत मोटा है जाड़ा, तो फिर ये नितंब हम एड़ी के पास, नितंब के पास टिका दो, राइट पग हमने मारा फिर लेफ्ट पग हमने ऐसे घुटन के पास रख दिया, रख के फिर विरुद्ध दिशा के हाथ से हमने पंजे को पकड़ के हाथ एक पीछे नजर पीछे कर दिया। अर्धमंत सिंहासन इसको बोलते हैं, अर्धमंत सिंहासन।
ये भी गोमुख जैसा ही काम है, ये फिर इसको खोलो। पैनक्रियास के अंदर ऐसे जैसे टावल को निचोड़ते हैं ना, ऐसे पैनक्रियास में निचोड़ा, फिर पैनक्रियास अपना इंसुलिन बनाने इससे हमारे विकम के अंदर कभी भी अकड़ नहीं है, हमारे जो हिप्स के जॉइंट्स हैं फ्लेक्सिबल है, लंबी आयु तक हम लोग चलते फिरते रहे, रन करते रहे, इतनी पावर हमारे शरीर में पैदा हो जाती है। फिर ये वाला ऋषि भी बताते हैं कि अगर आप लोग अपने पैरों से कितना काम लेते हो, सारे दिन बेचारे आपको दौड़ाते हैं, 50-60-70 साल तक दौड़ाते हैं, कभी इनकी सेवा की, ये बेचारे कितनी सेवा हमारी करते हैं। तो ये बाल आसन है, बच्चे की तरह से आराम से थोड़ा झुलाया कर, जितना हम पैर को हिलाएंगे घुमाएंगे उतना वो हमें घुमाएगा। तो ये पैर को ऐसे फिर पूरा बच्चे की तरह उठा देते, आधा पैर पूरा, और हिप्स के जॉइंट्स इतने फ्लेक्सिबल हो जाते हैं, कभी भी इससे हमारे पैरों में वीकनेस तक नहीं आएगी, कभी भी अकड़ नहीं आएगी। दूसरा पक्का फिर पीछे टेका लेके करते रहे, फिर लॉक किया और फिर दूसरा अभ्यास, घुटन हमारे कभी भी बिगड़े उसके लिए ये अभ्यास फिर दूसरा, ये 5-5 मिनट करना है। और ऐसे हम बैठ कर हमारे जो घुटन के नीचे का भाग होता है वो थोड़ा ऊंचा है, थोड़ा ऊंचा रहता है, फिर हम उसको थोड़ा घुटन को प्रेशर दिया नीचे की तरफ और वो जमीन से अड़ गया, फिर ऊपर किया, फिर नीचे किया, नीचे किया, ऊपर किया। तो इससे इतनी सुंदर एक्सरसाइज घुटन की होती है, हमारी घुटन की प्याली का घसारा खत्म हो जाता है, उसको इतनी ताकत मिलती है, मेरे घुटन खुद खसक जाते थे चलते चलते, मैं बैठ जाता था फिर बड़ी मुश्किल से वो जो सेट होते थे खस जाते थे, प्याली खस जाती। हमने अलवेरा लिया, अलवेरा हर किसी को लेना चाहिए, अमेरिका में तो बहुत मिलता है अलवेरा, हमारे ऋषि मुनियों का वह वरदान है जिसका उपयोग हर व्यक्ति को घर पे सब्जी बना के उसका हलवा बना के हर व्यक्ति को, आप लोग अमेरिका में रहते हो तो आपको सब अलवेरा की महिमा पता होगी, अलवेरा तो वहाँ सब्जी साग सब्जी की तरह बिकता है शौक। तो ये अभ्यास हमने किया, फिर बैठकर एक ये वाला अभ्यास, जो व्यक्ति योगी बनना चाहता है ना उसको ये अभ्यास तो जरूर आना चाहिए। भू नमन आसन, दोनों हाथों की उंगलियों से अंगूठा पकड़ लेते हैं, नीचे थोड़ी कोड़ा लेते, फिर ऊपर, फिर दोनों हाथों से पैर पकड़ के माथे को घुटन से, फिर ऊपर, फिर दूसरी ओर, ऐसे थोड़ी थोड़ी देर झुकते, फिर दोनों हाथों को कमर के फिर सामने धीरे धीरे झुके, फिर ऊपर, फिर
फिर घुटन, फिर धीरे धीरे दूसरी ओर। ऐसे ये सभी अभ्यास से हमारी पूरी बॉडी रबड़ जैसी होती है। फिर बैठ जाते हैं, फिर बैठने के लिए भी हमारे सुखासन आप सभी को मालूम ही है, दोनों पैर के टखने जमीन से अड़े होते हैं तो सुखासन एक पैर ऊपर आ जाता है, सिद्धासन दोनों पैर ऊपर आ जाते हैं तो पद्मासन। पद्मासन से भी हमारा बहुत अच्छा प्रोसेस हमारे पेट के ऊपर होता रहता है। पद्मासन से हमारी इंद्रियां संतुलित रहती हैं, तो ये अभ्यास भी बहुत प्यारा है, इसको रोज करना चाहिए। फिर थोड़ा सा अनुलोम विलोम कर लेते हैं, फिर ब्रह्मी उद्गीत ब्रह्म की आराधना कर लेंगे। योग में बड़ा रस आना चाहिए। हमको तो 2 घंटे की क्लास होती है तो लगता है कि 5 मिनट में व्यतीत होगा, बड़ा रस आता है। जो व्यक्ति योग में आनंद लेगा, रस लेगा, उसका जीवन नीरस नहीं रहेगा, रस में बन जाएगा। और फिर हम ब्राह्मणी उद्गीत प्राणव की आराधना करते हैं। एक उंगली माथे के ऊपर, 3 आंखों के ऊपर, अंदर स्थान कड़कना बंद, अंदर अंदर ओम ओम का पूजन, उसे कहते हैं ब्राह्मी। दोनों हाथ पीछे, 3 बार ओम का उच्चारण। ब्राह्मणी यानी कि भमरे जैसी हमारी याद शक्ति हो, भमरे के गुंजन से हमारी याद शक्ति भमरे जैसी हो जाती है। फिर ओम का उच्चारण भी पूरी श्वास बाहर फेंकते हैं, पेट को अंदर की ओर खींचता जाता है, पूरा पेट अंदर दब जाए तब तक ओम का उच्चारण करते रहते हैं, नाभि चक्र के ऊपर ध्यान करते हैं। अब प्रणव की आराधना, पतंजलि ने इसे नाम दिया प्रणव की आराधना, भगवान बुद्ध ने इसे नाम दिया विपस्सना। अनापानसति, श्वासों के ऊपर ध्यान, श्वासों के ऊपर ध्यान करने से हमारा चित्त निर्मल हो जाता है। ध्यान इधर उधर जाए तो श्वासों के ऊपर ले आते, कोई विचार आए उसको अनित्य का भाव से मुक्त कर दे, अनित्य है। कई बार हमने विचार आए, गुस्सा आया, क्रोध आया, कोई टिका है क्या? अनित्य है, आता है चला जाता है। हम जितना उससे लिपायमान हो जाते हैं, जितने उससे घनसित हो जाते हैं, उससे युक्त हो जाते हैं, उतना वो हमें हमारा नुकसान करके जाता है और डिपोजिट हो जाता है, फिर उभरता रहता है, उभरता रहता है। जैसे राक्षस का ब्लड जमीन पर गिरा फिर उभरा, ऐसे ही हमारे विचार उभरते रहते। बस ये विचारों से मुक्ति का सबसे सरल साधन है कि जैसे ही कोई विचार उठा उससे लड़ना नहीं है, श्वासों के ऊपर ध्यान ले आना है, उसको वेटेज नहीं देना, अपने चित्त को समता में ले आना। अगर दुख का विचार उठता है दुखी नहीं होना, अगर खुशी का विचार उठता है तो खुश नहीं होना,
टाइम हो गया, मैं तो ऑडियो वीडियो में सेजल महन जी को भेज दूंगा, अनापान सति की तो आपको भेजेंगे और उसको 10 मिनट अनापान सति रोज सोते समय करेंगे तो आपकी पूरी राहत ध्यानमय हो जाएगी। सुबह 10 मिनट, शाम को 10 मिनट अनापान सति योग रोज करें तो आपका जीवन बहुत आनंदित हो जाएगा, आनंद से भर जाएगा। फिर धीरे धीरे 30 मिनट की भी है, 20 मिनट की भी है, सब में धीरे धीरे दोनों हाथ ऊपर हमें रोज एक संकल्प करना चाहिए। हे भगवान, हमें इतनी शक्ति देना सत्य के मार्ग पर, योग के मार्ग पर, सेवा के मार्ग पर, कभी हमारे कदम पीछे न हटे, इतनी शक्ति हमें देना, इतनी शक्ति हमें देना। और एक संकल्प हमें, हम जैसा सोचते हैं ना वैसा हमारा जीवन बन जाता है। हम अपने लिए बहुत शुभ को धारण करें कि हमारे अंदर सारे ब्रह्मांड की शक्तियां मुझ में प्रवेश करें, मैं ऋषियों मुनियों जैसा मेरा जीवन बन गया। तो जैसा सोचते हैं वैसा हमारा जीवन बन जाता है। सोच में बड़ी शक्ति है, अभी टाइम कम है, थोड़ा आवाज कम कर, बड़ी सोच। तो उसके लिए एक संकल्प रोज किया करें। लोग खुद को रोज सोचते हैं कि मैं बीमार हूँ, बीमार नहीं सोचना, मैं स्वस्थ हूँ, मैं बलवान हूँ, मैं प्रसन्न। तो एक संस्कृत में दोहराएंगे फिर, अहम प्रसन्न अस्मि, अहम प्रसन्न अस्मि, अहम स्वस्थ अस्मि, अहम स्वस्थ अस्मि, अहम बलवान अस्मि, अहम बलवान अस्मि, मैं प्रसन्न हूँ, मैं प्रसन्न हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मैं बलवान हूँ। जैसा सोचते हैं वैसा हमारा जीवन बन जाता है। अब हम थोड़ा सा कसरत करेंगे, खड़े होकर हमें हर दिन थोड़ा थोड़ा रन कर, वॉक तो करते ही हम लोग, लेकिन जब थोड़ा फास्ट रन कर लेते हैं तो वो जो रन होता है, कहते हैं कि जब तक हमारे पैर चलेंगे तब तक हमारा हृदय काम करेगा, पैर छोटे रहेंगे, थोड़ा सा फास्ट देख। अच्छा थोड़ा कम दिख रहा है, थोड़ा ऊपर कर देना उसको। तो इसके हमारे बारे अभ्यास होते हैं, तो बारे अभ्यास हिरेन भाई करके बताएंगे। हिरेन भाई बारे बारे अभ्यास फास्ट फास्ट कर दो। दूसरा, तीसरा, एक ही अभ्यास से हमारे घुटने, हमारे हिप्स सब फ्लेक्सिबल हो गए, बड़ी करामत है। फिर बैठक के तीन अभ्यास, पहले ये वाला बैठक का, पहले ये वाला बैठक का, पहला ये पहला है, ये दूसरा बैठक का, तीसरा ये वाला। इससे हमारी जंगाओं को बड़ी ताकत मिलती है, हमारे सारे जॉइंट्स को शक्ति मिलती है। फिर ये छठा, फिर सातवां, श्वास भरते हुए हृदय को विकसित करना है, हृदय की शक्ति से बहुत बढ़ती है। श्वास भरते हुए सुबह के समय हम सूर्य देवता के सामने या प्रकृति के सामने हम अपने ब्रह्मांड की सारी शक्तियों को एग्जॉर्ब करते हैं। फिर आठवां अभ्यास, साइड से झुकते, जितना झुक सके साइड से उतना झुकते। फिर नौवां अभ्यास, ये था त्रिकोणासन, ये कोण आसन, श्वास भरते हुए छोड़ते हुए इस अभ्यास को करते। फिर दसवां अभ्यास, पाद हस्तासन, दोनों हाथों को ऊपर लेकर नीचे झुकना, इससे हमारा माथा घुटनों से जुड़ जाता है और बॉडी सदैव फ्लेक्सिबल है। फिर ग्यारहवां अभ्यास है पीटी वाला, पीटी वाला ये अभ्यास हमारी भारतीय संस्कृति में इसकी अनंत बचपन से ही स्कूलों में जाया जाता, जो व्यक्ति ये बारह अभ्यास रोज करेगा तो वो कभी भी उसका शरीर साथ नहीं छोड़ेगा। थोड़ा पीछे कैमरा लगा। तो ये ग्यारहवां बारहवां योगिंग दास,
और लास्ट में ऐसे तालियां बजाते हुए रहता। तालियों का मतलब है कि हमारे शरीर के, हमारा ये पूरा शरीर पांच तत्वों से बना, अग्नि, वायु, आकाश, पृथ्वी, जल, पांच तत्वों से बना हुआ है। और पांच तत्वों का संतुलन पांच इंद्रियां का, हम एक्यूप्रेशर ऐसे कर लेते हैं तालियों से, तो पांचों तत्वों का संतुलन होगा। फिर सूर्य नमस्कार भारत की एक ऐसी देन है कि जो भारत में लोग हजार हजार पांच पांच हजार बार करते हैं, सौ सौ बार हमने लोगों को कराया। जैसे जैसे सर्दी आती है तो सूर्य नमस्कार में हम तीन टाइप से करते हैं, एक तो आसनों के नाम के साथ, प्रणाम आसन, दक्षिण अश्व संचालन आसन, पर्वत आसन, षष्टांग आसन, भुजंग आसन, पर्वत आसन, वाम अश्व संचालन, पाद हस्तासन, ऊर्ध हस्तासन, प्रणाम आसन। फिर हम करते हैं काउंटिंग के साथ, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। फिर करते हैं आसनों के लाभ के साथ, जब हम इस अभ्यास को करते हैं प्राणायाम आसन की अवस्था में, जैसे ही हाथों को ऊपर ले जाते हैं हमारे पूरी कमर फ्लेक्सिबल होती है, फिर आगे झुकते हैं तो हमारा पेट अंदर चला जाता है, और फिर पीछे जाते हैं तो जंघाओं के ऊपर बल, जंघाओं की पावर मिलती है। फिर दूसरा पैर पीछे जाता है और एड़ी तक को भी जमीन से उड़ा देते हैं, तो पूरे घुटन पूरी पिंडली इसके ऊपर प्रेशर आता है, वहां प्रोसेस हो। फिर षष्टांग आसन और भुजाओं का बल बढ़ता है, ऊपर हो गए तो पूरी भुजाओं के ऊपर अपना वजन आया, जिम में जाकर जो वजन उठाते हैं हमने अपना उठा लिया, दूसरा वजन उठाने की दम नहीं। फिर पीछे चले, फिर वाम अश्व जंघाओं की कितनी ताकत बढ़ती है, थोड़ी देर रुक के भी करते हैं तो भी लाभ होता है बहुत ज्यादा। फिर धीरे धीरे दोनों हाथों को ऊपर ले गए, पूरी बॉडी को बैलेंसिंग करने का माध्यम है। ताड़ासन भी करते हैं, ताड़ासन यानी कि लंबी आयु में भी हमारे में बच्चों जैसा रहता है ताड़ासन, श्वास भरते हुए ऊपर छोड़ते हुए नीचे, तो हिरेन भाई को देखते करते रहेंगे, मैं थोड़ा बोलूंगा नहीं तो आप तक आवाज नहीं आएगी। ताड़ासन महाराज जी बताते हैं बॉडी के स्ट्रक्चरल बैलेंस के लिए बड़ा अच्छा होता है। हमारा शरीर जैसे जैसे उम्र बढ़ती है हमारे पैर बेंड हो जाते हैं, हम बच्चे होते हैं ना, बूढ़े होते हैं तब बच्चे जैसे छोटे सुकड़ते जाते हैं, तो सुकड़ना हमारा खत्म हो जाता है, तो ये ताड़ासन बड़ा अच्छा होता है, श्वास भरते हुए से फिर पूरी बॉडी को ऊपर की तरफ खींच, बहुत अच्छा होता है स्ट्रक्चरल बैलेंस के। फिर वृक्षासन, इससे कंसंट्रेशन पावर बहुत अच्छा। जैसे ध्रुवासन, नीचे की तरफ हाथ रखने से ध्रुवासन एकाग्रता बहुत बढ़ती है। फिर दूसरे पैर के ऊपर धीरे धीरे ये अभ्यास करते करते आप एक मिनट दो मिनट तक रुक जाते हैं, मेमोरी शार्प होती है, कंसंट्रेशन पावर बढ़ती है, बहुत अच्छा अभ्यास होता है। करुण आसन, हम एक पैर के ऊपर दूसरा पैर, पैर थोड़ा झुका लेते हैं, दूसरे पैर से उसको आंटी मारते हैं, आंटी मार के हाथों में भी आंटी मारते हैं। करुण आसन, इससे हमारे हाथ पैर जो बेंड हो गए वो सीधे हो गए, दूसरे पैर इस पैर को थोड़ा सा बेंड किया और दूसरे पैर को उसी पंजे के ऊपर खींच कर दे रहे थोड़ा, फिर हाथों को ऐसे हाथ जो बहुत अच्छा होता है,
और अब जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है ना, हमें ऐसे फिर ये पैर सीधे हो गए। मैंने लंबी आयु में अपनी 1-2 इंच हाइट बढ़ा दी, नहीं तो हाइट झुकती जाती है, कमर बेंड हो जाती है और पैर बेंड हो जाते हैं, 1-2 इंच हाइट हमारी कम हो जाती है। तो ये बहुत अच्छे अभ्यास है, अब लेट कर करने वाले अभ्यास कर दिए। बहुत फास्ट फास्ट कराऊंगा क्योंकि समय होने आया है। मकर आसन, भुजंगासन हमें 100 साल का हमारे हृदय को तक सौ सौ बार रोज करेगा तो 100 साल तक हमारा हृदय काम करेगा। फिर दूसरा अभ्यास इसका होता है तेरी के ऊपर तेरी हाथ सुनना। फिर शर्मासन, एक पग थोड़ी देर हो फिर दूसरा पग। फिर शर्मासन का दूसरा अभ्यास पीछे, दोनों हाथ कमर के ऊपर आगे पीछे से ऊपर हो जाए। धनुरासन, फिर सीधे सो, सीधे सोकर करने वाले भी बहुत आसन है। अगर किसी की नाभि गिर जाए तो एक पाद उत्तानासन, एक पैर को ऊपर करते हैं, थोड़ी देर रोकते हैं, फिर नीचे कर देते हैं, फिर दूसरा पाद। फिर नीचे, फिर दोनों पैर ऊपर, आधा एक मिनट रोकने में हालत खराब होती है, फिर नीचे। इसके 3-3 राउंड करते हैं, फिर नौकासन। नीचे, फिर पादान दुष्ट नासिका स्पर्शासन, अंगूठे को थोड़ी सी हटा देते हैं। नीचे, फिर दूसरा पग। स्वस्थ व्यक्ति फास्ट कर सकता है, जिनको प्रॉब्लम है वो थोड़ी थोड़ी देर रुकते, 1 मिनट आधा। नीचे, सेतु बंधनासन, एड़ी को पकड़कर वो बीच में से ऊपर उठाते हैं। नीचे, बहुत अच्छे अभ्यास हैं ये। फिर अर्धहलासन, एक पैर ऊपर फिर दूसरा पैर पूरा ऊपर, वो हमने किया था उत्तान पादासन, यहाँ लासन में पैर ऐसे पूरे ऊपर हो जाते हैं, फिर दोनों पैर। इससे जंगाओं का वजन कम होता है, हिप्स के जॉइंट्स फ्लेक्सिबल रहते हैं। फिर पाद हस्तासन, पाद प्रत्यासन, विरुद्ध दिशा। फिर दूसरे पाद से किया, दोनों पैर एक साथ। ये अभ्यास हर व्यक्ति करता रहेगा तो जब तक जिएगा तब तक उसको किसी का सहारा लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर साइकिलिंग करते हैं, द्विचक्रासन, विरुद्ध दिशा, श्वास उच्छ्वास की क्रिया चलती रहती है, फिर दोनों पैरों से एक साथ, विरुद्ध दिशा। और फिर दोनों पैरों को खोल लेते हैं, मरकट आसन, हर किसी को रोज करना चाहिए। दोनों हथेलियां खब्बे की सीध में, पैरों को नितंब से अड़ा देते हैं एड़ी को, और राइट साइड घुटन, लेफ्ट साइड हमारा माथा, 1-2 मिनट इसमें रुकते हैं। सारे कमर के दुखाव से हमें मुक्ति दिलाने वाला है ये। फिर दूसरी
फिर इसका दूसरा अभ्यास पैरों को बीच में ले आते हैं, एक फिट का फासला कर लेते हैं पैरों में, और धीरे धीरे फिर राइट साइड दोनों पैर के घुटने जाते, पहले पैर के पंजे के ऊपर दूसरे पैर का घुटन आ जाता है। फिर दूसरी ओर कर लेते, हर किसी का पहला पैर तो सीधा पीछे चला जाता है, दूसरा पैर का जो घुटना है वो पहले पग के पंजे से अड़ता नहीं, तो उसकी चिंता नहीं करता, धीरे धीरे अभ्यास से होने लगता है। फिर खोल लेते, फिर तीसरा अभ्यास, धीरे धीरे एक पैर ऊपर फिर राइट साइड ले जाता है, धीरे धीरे रिटर्न, फिर ढाबा पग ऊपर। ये कमर दुखाव के लिए बहुत अच्छा अभ्यास होता है, जिनको भी कमर दुखाव हो वो स्लो वाला भुजंगासन और ये मरकटासन करें, अपनी अपनी बीमारी के अनुसार उन अभ्यासों को 10 गुना ज्यादा करते। फिर पवन मुक्तासन, फिर दूसरा पग, दोनों पग एक साथ, थोड़ी देर रुकते हैं तो ये अंगूठी खींच जाती है, नाभि दब जाती है, उसके लिए अच्छा होता है, और फिर गोल गोल हिचके खाते हैं तो इससे वजन कम। फिर शवासन, रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। रात को सोते समय हम अपने पूरे शरीर को ऑर्डर देते हैं, हम कोई भी काम करते हैं तो हम शरीर को ऑर्डर देते हैं कि चलो घूमने चलते हैं, चलो योग करते हैं, इसी तरह से हम अपने शरीर को ऑर्डर देते हैं शवासन में कि मेरा पूरा शरीर शिथिल हो रहा है, शिथिल हो रहा है, शिथिल, तो शरीर शिथिल होने लगता है, शरीर शिथिल हो रहा है, मेरा शरीर शिथिल हो रहा है, शरीर शिथिल। फिर उसके साथ साथ मेरी श्वास शिथिल हो रही है, मेरी श्वास शिथिल हो रही है, मेरी श्वास शिथिल हो रही है, और श्वास और शरीर के शिथिल होते ही मन अपने आप शिथिल, उसे भी ऑर्डर करते हैं मेरा मन शिथिल हो रहा है, मेरा मन शिथिल हो रहा है, और मन के शिथिल होते ही विचार शिथिल हो जाते हैं। अब कहाँ कोई विचार, इस तरह से जब हम सो जाते हैं तो बहुत मीठी नींद आती है, इसको योग निद्रा भी कहते हैं, रात्रि ध्यान भी कहते हैं, शवासन इसलिए कहते हैं कि शवासन जैसे शरीर को शिथिल करते हैं, इसको 10-15 मिनट 30 मिनट कर लेते हैं, रात को जिनको नींद नहीं आती, नींद आती भी है तो इसको करके सोते हैं, तो भी हम 4 घंटे भी सोए तो 6 घंटे की नींद पूरी, जिनको 8 घंटे सोने की आदत है 6 घंटे 5 घंटे में पूरी हो जाती है, वो गांठी हो जाती है। धीरे धीरे दोनों हाथ ऊपर पथरी घस लेते हैं, गरम गरम ऊर्जा आंखों के ऊपर लगा लेते हैं, धीरे धीरे सीधे नहीं बैठते, डाबे हाथ का टीका लगाते हैं, फिर थोड़ा हाथ पैरों को दबा लेते, सिंहासन बैठ जाते, फिर हथेली को ऐसे रख लेते, सिंह जैसी गर्मी से हमारे गले में जो भी कफ होता है, हम खाते हैं मैदे की चीजें और मिर्च वाली चीजें, तीखी तरेली, तो कफ के रूप में वो यहाँ
अड़क जाती हैं, अटक जाती हैं। जैसे ही जीवा बाहर निकालते हुए जोर से गरजते हैं तो सब से हमें मुक्ति मिलती है। तो सिंह जैसे बन जाएंगे तीन बार, आंखों को चौड़ा कर लेते, फिर लाल अंदर गले को मशांस ये गले की पूरी बैर होगी और इससे थायराइड से भी मुक्ति मिलती है। जिनको थायराइड हो वो सिंहासन और ऊंचाई जो हमने बीच में कराई थी और सर्वांगासन करते, सर्वांगासन आज समय नहीं मिला, सर्वांगासन करने से हमारी बॉडी में बहुत सारे आसनों को पुष्ट होते हैं। और फिर हास्यासन, हंसना सीखो मेरे भाई, सारे दुखों की एक दवाई हंसना सीखो मेरे भाई। तो जो व्यक्ति हंसते मुस्कुराते हुए जीवन व्यतीत करता है तो आज ही बीमारियों से तो वैसे ही वो मुक्त हो जाता है। तो आनंद के साथ झूमते हुए और जोर से और एक बार और एक बार प्रेशर हो जाता पूरे माथे में पसीना आ जाता है। तो हर दिन ऐसे हम योग अभ्यास करें, डॉक्टरों के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आदरणीय सेजल बहन जी ने हमें बहुत सुंदर योग सेवा का एक अवसर दिया, उसको उनका हम हृदय से आभार प्रकट करते हैं, उन्हें खूब सारी शुभकामनाएं देते हैं। आप सभी योगी आत्माओं ने योग को धारण किया, आप सदैव स्वस्थ रहें, निरोगी रहें और खूब योग करें, ध्यान करें, जीवन में आपके मंगल ही मंगल हो, ऐसी भगवान से प्रार्थना करते हुए मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद लक्ष्मण भाई। धन्यवाद सेजल बहन जी, धन्यवाद, आपने हमारे लिए टाइम निकाला और बहुत अच्छा योगा कराया, थैंक यू सो मच, आपकी सेवा के लिए बहुत बहुत आभारी है। धन्यवाद, थैंक यू सो मच, ऐसे ही जुड़े रहना, धन्यवाद, बिल्कुल धन्यवाद, हाँ जी, थैंक यू, ओके, नमस्ते नमस्ते।